لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ حمد و ثنا کے بعد قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول ہم نے بھیجے ہیں اور ہم نے ان سب کو بیوی بچوں والا بنایا۔ قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اس بات کو بیان کر دیا ہے کہ انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے بیویوں اور بچوں سے نوازا، یعنی شادی کرنا، نکاح کرنا، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت سے بھی معلوم ہوتا ہے اور احادیث بھی اس سلسلے میں بہت سی موجود ہیں۔ نکاح ایک بہت پاکیزہ رشتہ ہے، ایک مقدس رشتہ ہے جو دو انسانوں کے درمیان، مرد و عورت کے درمیان قائم ہوتا ہے اور یہ زندگی گزارنے کے لیے، ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کے لیے قائم ہوتا ہے۔ یہ رشتہ خالی خواہشات نفسانی کی تکمیل کے لیے ہی نہیں ہے بلکہ یہ انسانی زندگی کی تسکین کے لیے بھی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ تمہاری ہی جنس سے اس نے تمہارا جوڑا بنایا ہے، تمہاری بیوی کو پیدا کیا تاکہ تم ان کے ذریعے سکون حاصل کر سکو، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان محبت و الفت قائم کر دی ہے۔ غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں۔ قرآن مجید کی یہ آیت اس بات کی واضح دلیل ہے کہ نکاح کا رشتہ دونوں فریقین کے درمیان امن و راحت اور سکون کا ذریعہ ہوتا ہے۔ زندگی گزارنے کے لیے انسان کو جن تمام چیزوں کی ضرورت ہے ان میں سے بیوی ایک اہم چیز ہوتی ہے اور ایک اہم رشتہ ہوتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں اور احادیث میں اس سلسلے میں بہت کچھ بیان کیا گیا ہے، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے۔ نکاح کے سلسلے میں شریعت نے مکمل طور پر ہماری رہنمائی کی ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں نکاح کے تعلق سے بہت ساری غیر اسلامی رسمیں اور خرافات پائی جاتی ہیں۔ رشتہ قائم کرنے سے لے کر، یعنی رشتہ مانگنے سے لے کر اور نکاح ہونے تک اور پھر اس کے بعد بھی بہت ساری خرافات اور بہت ساری فضول خرچیاں ہمارے معاشرے میں رائج ہیں۔ آج ہم نے نکاح کو بہت مہنگا کر دیا ہے،
शादी बहुत महंगी हो गई है, जबकि बरकत वाला निकाह वो है जो कम खर्च वाला होता है, जिसमें कम खर्च हो, फजूल खर्ची से पाक हो, उस निकाह में बरकत होती है। लेकिन आज हम में से हर एक शख्स इल्ला माशाअल्लाह इस दौड़ में दौड़ रहा है और लंबी दौड़ें लगा रहा है, ये साबित करने के लिए कि माशरे में ये मालूम हो जाए कि मैं कितना पैसे वाला हूँ, कितनी मेरी हैसियत है और मैं कितना मालदार हूँ। लेकिन जो औसत दर्जे के लोग हैं, या यूँ कह लीजिए कि बिल्कुल निचले तबके में गुर्बत की लाइन से भी नीचे जो लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके लिए बड़े मसाइल हैं। और मुसलमान लड़कियों का घरों से भागकर निकाह कर लेना या दूसरी कौमों के साथ जाकर निकाह कर लेना, उसका एक बड़ा सबब है कि निकाह हमने महंगा कर दिया है और जहेज और इस तरह की दूसरी चीज़ें उसमें शामिल करके उसको इतना भारी बना दिया है कि एक गरीब आदमी और औसत दर्जे का आदमी, मिडिल क्लास आदमी, उसके लिए बड़ी परेशानियां हैं। इसीलिए वो एक आसान रास्ता तलाश कर लेती हैं लड़कियां कि जब उनकी उम्रें अच्छी खासी हो जाती हैं और कोई उनकी तरफ तवज्जो नहीं देता है तो फिर भागने ही का रास्ता होता है। हालांकि इस्लामी शरीयत का मुताला करें तो मालूम होगा कि हमारे यहाँ निकाह बहुत आसान है, बहुत आसान है। निकाह के सिलसिले में जो मसाइल हैं, किन बुनियादों पर निकाह होता है, किन बुनियादों पर निकाह मुनक़िद होता है, उन मसाइल को जानना भी हमारे लिए ज़रूरी है। मैं बहुत ज़्यादा तफसील में इस वक्त नहीं जाऊंगा, लेकिन एक अहम मसले की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना ज़रूरी है। वो ये है कि निकाह में जो चीज़ें ज़रूरी हैं उनमें वली की इजाज़त, बालिग लड़की की इजाज़त, दो गवाहों की मौजूदगी, ये लाजिम और ज़रूरी है। वली कौन है? वली लड़की का बाप है। बाप अगर नहीं है तो भाई है, भाई नहीं है तो दादा है, वो नहीं है तो चचा है या ताया है, वो भी नहीं है तो जो भी सबसे करीबी रिश्तेदार है वो लड़की का वली होगा। और वली की इजाज़त के बग़ैर निकाह मुनक़िद नहीं होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और बहुत वाज़े हदीस है, फरमाया ला निकाह इल्ला बिवलीयिन। हज़रत अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ला निकाह इल्ला बिवलीयिन। अबू दाऊद में 2085 नंबर पर ये रिवायत मौजूद है और सही रिवायत है, जिसमें फरमाया गया कि वली के बग़ैर निकाह नहीं होता है। अब जो लड़कियाँ घरों से भागकर, वालिदैन से छुपकर, कोर्ट में जाकर या किसी भी निकाह खा के पास जाकर खुफिया तौर पर निकाह करा लेती हैं, लड़के कुछ यार दोस्त उसमें शामिल होते हैं, वो निकाह होता ही नहीं, उसके नतीजे में जिनाकारी होती है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत है, वो फरमाती हैं कि जिस खातून ने बग़ैर वली के निकाह कर लिया, अन उम्मिल मुमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युमा इमरातिन नकहत बिगैरी इज़्नि मवालीहा फनिकाहुहा बातिल सलासा मर्रातिन। जिस औरत ने वली की इजाज़त के बग़ैर निकाह कर लिया, फनिकाहुहा बातिल, उसका निकाह बातिल है, और तीन मरतबा फरमाया सलासा मर्रात, तीन मरतबा फरमाया फनिकाहुहा बातिल फनिकाहुहा बातिल फनिकाहुहा बातिल, उसका निकाह बातिल है, बातिल है, बातिल है। ये हदीस भी अबू दाऊद में है 2083 नंबर पर और सही रिवायत है। इन दोनों हदीसों की रोशनी में ये मसला बिल्कुल वाज़े है कि वली की इजाज़त के बग़ैर निकाह मुनक़िद नहीं होता है। तो जो लड़कियां घरों से भागकर खुफिया तौर पर वालिद की इजाज़त के बग़ैर निकाह कर लेती हैं,
वो निकाह मुनक़िद नहीं होता है। इसके पीछे बड़ी हिकमत है, बड़ी हिकमत है। आप इस पर जितना गौर फरमाएंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर और इस बयान करदा उसूल पर, तो आपको मालूम होगा कि इसके बेशुमार फवाइद हैं। एक लड़की जो किसी लड़के के इश्को मोहब्बत में पागल हो गई है और इश्को मोहब्बत का भूत उसके सर पर सवार है, उसे मालूम नहीं है कि उसका मुस्तकबिल क्या होगा, वो क्या फ़ैसला कर रही है, अभी उसे ज़िंदगी का कोई तजर्बा भी नहीं है, इसीलिए उसके वालिद की इजाज़त को उसके निकाह में लाजिम और ज़रूरी करार दिया गया है। ये बाप जिसने ज़िंदगी का एक हिस्सा गुजार लिया है, ज़िंदगी के तजर्बात उसको हैं, उसे अच्छी तरह अंदाज़ा है कि किस घराने में, किस ख़ानदान में कहाँ मुझे अपनी बच्ची का निकाह करना है, कहाँ किस घर में बच्ची को भेजना है। बाप अपनी औलाद के लिए बेहतर सोचता है। नहीं है और जो मेहर मुकर्रर हुआ है वो अदा करे, लेकिन ये निकाह मुनक़िद नहीं होगा, अलहदगी ज़रूरी है। तो मेरे भाइयों, निकाह के इन अहम और ज़रूरी मसाइल की जानकारी हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, और अपनी बच्चियों की तरबियत इस अंदाज में कि वो मुसलमान हैं, एक इस्लामी खातून हैं, उन्हें किसी भी हाल में अपने घर वालों से बगावत करके अपने निकाह का फैसला नहीं करना चाहिए, और ख़ास तौर पर किसी गैर मुस्लिम लड़के के साथ निकाह करना, उससे शादी करना, उसकी मजहबी रसूम के एतबार से शादी करना या कोर्ट में जाकर शादी करना ये हरामकारी है। ये निकाह किसी भी हाल में मुनक़िद नहीं होता। मान लीजिए अगर बाप भी इजाज़त दे दे किसी गैर मुस्लिम से शादी के लिए, तब भी वो शादी मुनक़िद नहीं होगी, वो रिश्ता कायम नहीं होगा, वो हराम है और वो जिनाकारी और बदकारी है। इसलिए अपने घरों में हम अपनी बच्चियों को निकाह के अहकाम और मसाइल बताएं, और मर्द भी जाने के निकाह के मसाइल क्या हैं।
निकाह में कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी अपने दीन को समझने और हमें इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हादा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।